हूँ। कोयले मेरे ख्याल रेडी हो रहे हैं ना। बड़ी ज़बरदस्त हीट है इनकी। फिश लगाई हुई है पता नहीं लोग नहीं होंगे बिल्कुल। ये आज हम फिश कर रहे हैं दोबारा। ये कौन सी है? रोहू और मुश्का चिड़ा। अच्छा। ये दरवाज़ा बंद करना है। काफ़ी ज़्यादा हीट है ना। ज़बरदस्त। ऑयल लगाएं, ऑयल ले आए अंदर से। आयल दे दो आयल। मैं क्या मंगा ला। अच्छा, ऑयल लगाएं भाई। अभी हम ऑयल लगाने लगे हैं उसके ऊपर थोड़ा सा लाइट सा। टोटल वैसे कितना टाइम लगता है सारा? 30 मिनट्स ना। बस मेरे ख्याल लाइट सा ही लगाएं, बहुत ज़्यादा ना लगाएं। बारबेक्यू को ज़रा हमने हेल्दी रखना।
बस बहुत है, बहुत है, बहुत है। और ना लगाएं, ना लगाएं बस। लीमू, थोड़ा सा लीमू अगर जो है ना वो एंड पे ज़बरदस्त। थोड़े से कोयले हमने ये स्पेयर भी रखे हुए हैं ना, ताकि जब ज़रूरत पड़ेगी तो हम उस पर वाले कोयले यूज़ करेंगे। मसाला ठीक लगा हुआ है, थोड़ा सा उसमें है अगर तो इसके ऊपर ना, ये देखें ये वाइट सा हो रहा है, वो थोड़ा सा मैंने कहा अगर है तो उसके ऊपर लगा दूँ। बना लें, फिर ये कैसे खाने हैं? मेरे ख्याल छोटे छोटे रख के, और हीट जो है ना वो बड़ी हीट का वो रखना पड़ता है बड़ा, कि किस तरह की हीट रखनी है। कोयले बड़े होंगे तो जल जाएगी, है ना। बस ज़रा एहतियात से करनी है, ये गिर ना जाए इधर से। काफ़ी ज़्यादा हीट है इधर। नहीं नहीं, बस थोड़ा कम ही करें। अभी 2-3 मिनट और ना। बड़ी ज़बरदस्त बन रही है आज फिश।
असल कमाल मेरा ख्याल है इसकी हल्की सी हीट है बस, है ना। हाँ जी, हीट अगर ज़्यादा होगी तो जल जाएगा सारा। जल्दी जल्दी। वो देख के आराम से नीचे ना गिर जाए। ज़बरदस्त। देखना अंदर अगर कोई मसाला थोड़ा सा है तो इधर मसाला थोड़ा ऐड कर दो, हैं। ये देखो वाइट हो रही है सारी। वैसे तो हमने इसको मैरिनेट किया हुआ है काफ़ी ज़्यादा, लेकिन स्टिल ये जो वाइट हो रही ना, इसी के प्याले में जो मसाला पड़ा हुआ है, मैंने कहा वो थोड़ा सा इस पर ऐड कर दें हम। नहीं है, चलो ठीक है।